हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में जो ड्रिंक शेयर करने जा रही हूँ वो कोरिया और चाइना की ट्रेडिशनल ड्रिंक है, जो कि वहाँ एंशियंट टाइम से यूज़ हो रही है। वहाँ इसे एज अ टी यूज़ किया जाता है। इस ड्रिंक के इतने बेनिफिट हैं कि इससे पता चलता है कि उनकी ग्लास स्किन का राज ये ड्रिंक है। और जो इसकी मेन इंग्रेडिएंट है वो ये है। इसे इंडिया में उन्नाव और इंग्लिश में जुजुबे या रेड डेट कहते हैं। कोरियन इसे अपनी रेसिपी में, टीज में और एज अ स्नैक भी यूज़ करते हैं। इनकी बेनिफिट्स की लिस्ट काफ़ी बड़ी है। उन्नाव कॉम्प्लेक्शन को फेयर करता है, उन्नाव टॉक्सिन्स को बाहर करता है, उन्नाव लिवर और किडनी के लिए टॉनिक है, उन्नाव एक्ने और पिंपल से बचाता है, उन्नाव इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, उन्नाव बॉडी में ब्लड को इंक्रीज करता है, उन्नाव डिप्रेशन से बचाता है, उन्नाव कैंसर को रोकता है, उन्नाव ब्लड को क्लीन करता है, उन्नाव रिच इन विटामिन ए और सी, उन्नाव कॉन्स्टिपेशन में रिलीफ देता है, उन्नाव हैज़ हाई पोटेशियम, इम्प्रूव बोन हेल्थ, उन्नाव हैज़ एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज, उन्नाव क्योर हार्मोनल इम्बैलेंस। चाइना और कोरिया में इसे एज अ टी यूज़ किया जाता है, जो कि बहुत स्ट्रांग होती है। आप उसे डेली बेसिस पर यूज़ नहीं कर सकते। हमने इसे इस तरीके से बनाया है कि आप रोज़ाना एम्प्टी स्टमक इसे यूज़ कर सकते हैं। आइए देखते हैं अब इस ड्रिंक को बनाते कैसे हैं। सबसे पहले आप उन्नाव को वॉश कर लें ताकि उसके अंदर जमा जो भी इम्प्योरिटीज़ है वो रिमूव हो जाए। अब एक पैन में पानी बॉयल करें। अब उस बॉयल वाटर में उन्नाव को ऐड करें। अब लो फ्लेम पर उन्नाव को 15 मिनट तक कुक करें। कूल डाउन होने पर एक स्ट्रेनर में निकाल लें और स्पून की मदद से इसे मैश करें। अब इस पल्प को आप एक्सट्रैक्ट वाले पानी में ऐड कर दें और मिक्स करें। अब इसे स्ट्रेनर से स्ट्रेन करें। उन्नाव का जो टेस्ट है वो स्वीट है और इसका टेस्ट सिमिलर टू एप्पल है। आप इसे ग्लास बॉटल में डालकर 1 वीक के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। इस ड्रिंक को लेने का तरीका ये है कि आप हाफ ग्लास हॉट वाटर और हाफ ग्लास दिस ड्रिंक को मिक्स करें और सुबह एम्प्टी स्टमक लें। 15 डेज में आपको खुद फर्क महसूस होगा। उन्नाव को आप किसी भी हब शॉप से और ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।